क्या आपको भी सर्दी जुकाम है? क्या आप भी इन सभी परेशानियों से परेशान हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। इन सभी परेशानियों से निजात पाने के लिए ये पूरा वीडियो देखें ताकि आपसे कोई जानकारी छूट ना जाए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मानसून के मौसम में वातावरण में ऊष्मा भर जाती है। ऐसे में इस दौरान बैक्टीरिया पनपते हैं। ऐसे में लोगों को ज्यादा गला खराब होने की समस्या होने लगती है। इससे गला दर्द, सूजन, खांसी व कफ आदि की परेशानी का सामना करना पड़ता है। वैसे तो इसके इलाज के लिए बहुत से टॉनिक मिलते हैं, मगर इससे ज्यादा नींद आने की संभावना होती है। ऐसे में आप इससे राहत पाने के लिए कुछ देसी नुस्खों को अपना सकते हैं। खांसी की अचूक दवा हर कोई जानना चाहता है। अक्सर लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं, लेकिन समझ नहीं पाते कि सूखी खांसी के लक्षण कैसे पहचाने। इसके लिए लोग खांसी के टैबलेट या सूखी खांसी का बढ़िया घरेलू उपचार या कफ वाली खांसी की दवा को तलाशते हैं। लेकिन इससे पहले खांसी के लक्षण को पहचानने की जरूरत होती है। मगर आप भी खांसी से परेशान हैं, तो कोई भी दवा या कफ सिरप लेने से पहले कुछ प्राकृतिक घरेलू उपचार की तलाश कर रहे हैं, तो हम कर सकते हैं आपकी मदद। जी हाँ, हम बताने जा रहे हैं आपको एक ऐसा कारगर घरेलू नुस्खा जो खांसी से निजात दिलाने में करेगा आपकी मदद और साबित होगा खांसी की दवा या खांसी का रामबाण इलाज। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंडे के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते। हमारे ही किचन में कई घरेलू नुस्खे छिपे रहते हैं, जिससे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां दूर हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण ये घरेलू नुस्खे। तो चलिए आज हम आपको कुछ ऐसे ही देसी उपायों के बारे में बताते हैं जो आपकी जिद्दी से जिद्दी खांसी जुकाम को कुछ दिनों में ही दूर कर आपको आराम दिलाने में मदद करेगा। खांसी में रामबाण घरेलू नुस्खे और खांसी की अंग्रेजी दवा को भी पीछे छोड़ देने वाले उपाय जो आपको दिलाएगा हर तरह की खांसी से राहत। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। पहला, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलती है। दूसरा, पानी और नमक। गुनगुने पानी में थोड़ा नमक मिलाकर उसके गरारे करने से खांसी व जुकाम से राहत मिलती है। खांसी की असरकारी दवा के तौर पर आप गर्म पानी और नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उसे गरारे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से हुई गले के दर्द से राहत मिलेगी। तीसरा, अदरक और नमक। अदरक में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व गले से जुड़ी समस्याओं से राहत दिलाने का काम करता है। इसके लिए अदरक की गांठ को पीसकर उसमें चुटकी भर नमक मिलाकर उसे अपनी दाढ़ के नीचे 5 मिनट के लिए दबाकर रखें। बाद में पानी से कुल्ला कर ले। इससे खांसी, बलगम, जुकाम आदि जल्दी ही आराम मिलेगा। चौथा, हल्दी वाला दूध। 1 गिलास में आधा छोटी चम्मच हल्दी डालकर उसे उबालें। तैयार दूध को रात को सोने से पहले पिए। रोजाना इस दूध का सेवन करने से थोड़े ही दिनों में गला खराब, खांसी, जुकाम आदि से राहत मिलेगी। खांसी की अंग्रेजी दवा तो बहुत से लोग लेते हैं, लेकिन उसे लेने से नींद आने लगती है और उसके साइड इफेक्ट भी बहुत है। इसकी जगह आप हल्दी वाला दूध ले सकते हैं। हल्दी वाले दूध में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसके अलावा हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मददगार होते हैं। तो खांसी की दवा के तौर पर आप हल्दी वाला दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। पांचवा, गुनगुना पानी पिए। ठंडा पानी पीने की जगह गुनगुना पानी का सेवन करें। इससे सर्दी,
खांसी, जुकाम के साथ गला दर्द, सूजन आदि की परेशानी से भी राहत मिलती है। वो कहते हैं ना कि एक सोनार की 100 लोहार की, तो बस पानी भी खांसी में कुछ ऐसा ही कमाल करता है। आप खांसी से परेशान हैं तो गर्म पानी पिए, यह गले में जमे कफ को कम करने में मदद करेगा। छठा, इलायची और शहद। एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर शहद का सेवन करने से सर्दी, जुकाम व खांसी से राहत मिलती है। इसके लिए आधा चम्मच शहद, चुटकी भर इलायची पाउडर, नींबू के कुछ बूंदे मिलाकर दिन में 2-3 बार सेवन करना चाहिए। आधा चम्मच शहद में चुटकी भर इलायची और कुछ नींबू का जूस डालें। इस मिश्रण में 2-3 बार ले। यह घरेलू नुस्खा खांसी की रामबाण दवा साबित हो सकता है। सातवां, लहसुन और घी। पोषक तत्वों से भरपूर लहसुन की कुछ कलियों में थोड़ा सा घी में भूनकर खाने से भी जिद्दी खांसी व जुकाम से जल्दी ही राहत मिलती है। आठवां, आंवला। आंवला खांसी के लिए काफी असरदार माना जाता है। आंवला में विटामिन सी होता है जो ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाता है। अपने खाने में आंवला शामिल कर आप एंटीऑक्सीडेंट का सोर्स बढ़ा सकते हैं। यह आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करेगा। आंवला जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। 9वां, काली मिर्च। खांसी के साथ अक्सर बलगम भी हो जाता है। यह बेचैनी और दर्द पैदा करती है। इससे बचने के लिए आप काली मिर्च को देसी घी में मिलाकर ले सकते हैं, राहत महसूस होगी। 10वां, गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 100 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर उसे उबाल ले और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते तक या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगा। तो आप भी सर्दी जुकाम से परेशान हैं तो ये कुछ घरेलू नुस्खे अपनाकर देखें। अगला वीडियो किस टॉपिक पर हो, आप अपना सजेशन हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं ताकि हम और भी अच्छे और नए वीडियो बनाएं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।